हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है टेक गुरु राधे पर। अगर आप भी लैन केबल बनाना चाहते हैं तो बने रहिए इस वीडियो पर। लैन केबल बनाने के लिए रिक्वायर्ड है केबल, देन कटर, देन किम्पिंग टूल, देन RJ45, देन वायर कटर। चलो देखते हैं कि लैन केबल कैसे बनाते हैं। इसमें 4 पेयर होती है, 2 पेयर इंटरनेट के लिए, 2 पावर के लिए। ये इंटरनेट के लिए और ये पावर के लिए। वैसे तो इंटरनेट में 4 ही केबल का यूज होता है, पर कहीं एक्सेस पॉइंट लगाना हो, होल मार्क करना हो, वहाँ पावर प्लग नहीं दिया हो तो इसी से उसको पावर पहुंचाया जाता है। और अगर ये पेयर फेल हो जाए तो इस पेयर को आप इंटरनेट में यूज कर सकते हो। वाइट ऑरेंज कलर कोड है, स्टैंडर्ड कलर कोड है। अगर आपको नहीं पता है तो डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएंगे। इंटरनेट के लिए 1, 2, 3 और 6 नंबर पर होती है। वाइट ऑरेंज फर्स्ट, सेकंड ऑरेंज, वाइट ग्रीन, ब्लू, वाइट ब्लू, ग्रीन। ये 6 नंबर की इंटरनेट पर। ब्राउन एंड वाइट, ब्राउन एंड ब्राउन, ये स्टैंडर्ड कलर कोड है। सेम यही कलर कोड सामने साइड भी होना चाहिए। देन इनको एक लेवल पे कट कर देना, ऐसे इतना रख के, देन लेवल पर। देन ये RJ45 है, इसको आप यू कर ऐसे रखना है। देन चेक कर लेने का सभी फिक्स हुए या नहीं। वाइट ऑरेंज यहाँ से स्टार्ट होगा और ब्राउन लास्ट में आएगा कभी भी। देन चेक करने के बाद क्रीम करना, सब फिक्स हो गए। देन ओके, 1 से 2 बार कर देने का जिससे फिक्स हो जाए। ये कंप्लीट। देन दूसरी साइड का बनाते हैं। देन सेम उसी तरह सेम वही कलर कोड, वाइट ऑरेंज, ऑरेंज, वाइट ग्रीन।
1 से 3 और 6 नंबर, ब्लू, वाइट ब्लू, ग्रीन, देन वाइट ब्राउन एंड ब्राउन, देन एक लेवल पिन को कट करना, देन फिर उसी तरह यू ऐसे कर देना उल्टा, देन चेक कर लेना है सभी पेयर फिक्स है, देन क्रिम्पिंग, ये हो गया। 1 से 2 बार कर देना जिसमें फिक्स हो जाएगा। ये लेन केबल तैयार हो गई है। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।